नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, सोना मुसलमान वो है कि जिस काम से उसका मतलब नहीं उस काम को छोड़ दे। और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, क़यामत के दिन ज्यादा गुनाह उन लोगों के होंगे जो ज्यादा फजूल बातें करते थे, उनके गुनाह ज्यादा होंगे। फजूलिया से बचें, अपने औकाते कार जिंदगी में मुरतब करें। हम पता क्या कहते हैं, 1 मिनट में मैं आया, तू 1 मिनट ठहर, मैं, ये मुहावरा है हमारा, 1 मिनट दे जरा मुझे। तो मैं अक्सर दोस्तों से कहता हूं कि जो 1 मिनट है ना, इसे क्यों जाया करते हो, क्यों कहते हो 1 मिनट ठहर, क्यों ठहरे भाई? आपको पता है मिनट में क्या होता है? 1 मिनट में 6 दफा सूरत इखलास पढ़ी जा सकती है और 2 कुरान पाक पढ़ने का सवाब है। 1 मिनट के अंदर 26 मरतबा कहा जा सकता है सुबहान अल्लाह व बिहम्दिही सुबहान अल्लाहिल अज़ीम।